बायोकेमिक चिकित्सा सर्दी, खांसी, जुकाम, नज़ला जुकाम आदि में बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 6 की 4-4 गोलियां दिन में 4-4 घंटे के इंटरवल पर अगर ली जाती हैं तो इससे आपको सर्दी, खांसी, जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। ठंडी चीज़ें जिनसे कि सर्दी हो सकती है, इन सब चीज़ों का प्रयोग नहीं करना चाहिए और इन दवाओं को अगर आप लेते हैं तो इससे आपके सर्दी, खांसी, जुकाम और नज़ला टाइप जो प्रॉब्लम है, इसकी समस्या है, यह कंपाउंड दिन में 4-4 घंटे पर आप अगर इसका शाम तक लेते हैं 3 से 4 बार, तो यह आपको काफ़ी आराम देगी और इससे आपको राहत मिलेगी।